अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, खुदाम दे दें। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीक लहू व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहू व रसूलुहू अम्मा बादु फऔज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس
وبينات من الهدى وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليؤمنوا يستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون سورة البقرة آیات 184-187 یہ وہ آیات ہیں جن میں رمضان کی فرضیت کا اعلان کیا گیا ہے اور یہ بتایا گیا ہے کہ اے مومنوں تم پر یہ فرض کر دیا گیا ہے کہ تم رمضان کے روزے اسی طرح رکھو جیسے تم سے پہلوں پر یہ فرض کیا گیا تھا تاکہ تم تقویٰ اختیار کرو ایام معدودات چند دن کی بات ہے چند دن کا فریضہ ہے فمن کان منکم مریضن بس تم میں سے جو کوئی بھی بیمار ہو او علی سفرن یا سفر پر ہو فعدت من ایام اخر تو پھر اس مدت کو دوسرے ایام میں پورا کرنا ہوگا اور وہ لوگ الذین یطیقونہ فدیۃ طعام مسکین وہ لوگ جو فدیہ دینے کی طاقت رکھتے ہیں ان پر فدیہ بھی فرض ہے یا ان کے لیے فدیہ دینا بہتر ہے ایک تو اس کا یہ ترجمہ بنتا ہے اور بھی تراجم ہیں اور وہ سارے بیک وقت درست ہیں چنانچہ میں باری باری اس آیت کے مختلف ترجمے آپ کے سامنے رکھتا ہوں اس میں یہ بحث نہیں ہے کہ یہ درست ہے یا وہ درست ہے یا اسے اختیار کیا جائے یا اسے اختیار کیا جائے میرے نزدیک یہ چونکہ مضمون کو کھول رہے ہیں اور وسعت دے رہے ہیں اس لیے بیک وقت سارے درست اور بیک وقت ان تمام معانی پر نظر رکھتے ہوئے اپنے اعمال کو ڈھالنا چاہیے جیسے بعض دفعہ ایک تنگ جگہ سے دریا گزرتا ہے تو اس کی گہرائی تک نظر نہیں جا سکتی پھر جب وسعت اختیار کرتا ہے تو وہ پھیل جاتا ہے اور لیکن پانی تو وہی پانی رہتا ہے بس خدا کا کلام اسی طرح عرفان کا کلام ہے خواہ آپ کو تھوڑا دکھائی دے اس وقت وہ زیادہ گہرائی میں جا چکا ہوتا ہے بعض وقت وہ پھیل جاتا ہے اور کھلا کھلا وسیع دکھائی دیتا ہے بس یہ وہ موقع ہے جہاں آیت کریمہ ایک ایسی جگہ داخل ہو گئی ہے جہاں منظر بہت کشادہ اور وسیع دکھائی دینے لگا ہے پر اس پہلو سے اس کے ترجمے کے پھیلاؤ کے متعلق پہلے یہ اصولی بات بیان کروں اور وہ پہلے بھی کر چکا ہوں مگر چونکہ بہت سے نئے سننے والے شامل ہوتے رہتے ہیں نئی نسل کے لوگ بھی آگے آتے رہتے ہیں اس لیے بعض باتیں بار بار سمجھانی مفید ہوتی ہیں لفظ اطاقہ یوتیق ہو طاقت کے مادے سے نکلا ہے اور جب اس کو باب افعال میں جس طرح کہ یہاں قرآن کریم نے بیان فرمایا ہے استعمال کیا جائے
तो इसमें बयक वक्त मुस्बित माने भी आ जाते हैं और मनफी माने भी आ जाते हैं, और मौका महल के मुताबिक इस्तेमाल करने वाला या सुनने वाला ही फैसला करता है। तो युतीकूनहु का मतलब ये है वो लोग जो इसकी ताकत रखते हैं, और युतीकूना का मतलब ये है कि वो लोग जो इसकी ताकत नहीं रखते। जब इन दो पहलुओं से अलग अलग आयत पर गौर करें तो फिर अगला सवाल ये उठेगा कि किसकी ताकत नहीं रखते, हु की ज़मीर किस तरफ जा रही है। तो जो बातें इस आयत में मज़कूर हैं उनमें से अक्लन वो जगह तलाश करनी होगी जिनका ताल्लुक हु की ज़मीर से है, यानी वो लोग जो इसकी ताकत नहीं रखते या इसकी ताकत नहीं रखते वो क्या चीज़ है। चुनांचे अल्लाह ताला फरमाता है वल्लज़ीना अल्लज़ीना युतीकूनहु फ़िदयतुन तआमु मिस्कीन। एक रोज़े का ज़िक्र गुजरा है और एक फ़िदिया का, बस या हु से मुराद रोज़ा है या हु से मुराद फ़िदिया है, या बदलती हुई शक्लों में दोनों ही बारी बारी मुराद हो सकते हैं। चुनांचे एक माना जो मैंने आपके सामने पढ़ा था वो ये था कि वो लोग जो फ़िदिया की ताकत रखते हैं वो फ़िदिया दें, सब पर फरीज़ा नहीं है। ये एक ऐसा फ़ेल है जो पसंदीदा है और उस तरह फ़र्ज़ नहीं जैसा कि रोज़े फ़र्ज़ हैं। बस जो लोग फ़िदिये की ताकत रखते हैं वो अगर रोज़ा नहीं रख सकते तो फ़िदिया दें। दूसरी ज़मीर इसकी चलेगी रोज़े की तरफ, जो लोग रोज़े की ताकत रखते हैं और रोज़ा नहीं रख रहे किसी मजबूरी के पेश नज़र, उनको फ़िदिया देना चाहिए। इसका दूसरा मतलब ये बनेगा कि वो लोग जो दायमी मरीज़ हैं या उम्र के इस हिस्से को पहुँच चुके हैं कि वो रोज़ा रख ही नहीं सकते, तो वो फ़िदिया बेशक ना दें, लेकिन जो रोज़े की ताकत रखते हैं वो ज़रूर फ़िदिया दें, यानी बीमार हैं और रोज़े की ताकत रखते हैं। यहाँ पोटेंशियल ताकत मुराद है, यानी अपनी इस्तेतात के लिहाज से जो उनको फितरत ने वदियत की है वो अभी रोज़ा रखने की उम्र में हैं और नहीं रख सकते, वो फ़िदिया दें। ये वो माना है जिसे हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने भी अपनी एक तहरीर में कबूल करते हुए, यानी इसको तस्लीम करते हुए इसके ऊपर रोशनी डाली है कि क्यों फ़िदिया दिया जाए। फिर अगर रोज़े की ताकत है और नहीं रख सकते तो फ़िदिये का क्या सवाल पैदा हुआ, उसका इससे क्या ताल्लुक है। आप फरमाते हैं एक दफ़ा मेरे दिल में ख़्याल आया कि फ़िदिया किस लिए मुकर्रर किया गया है, तो मालूम हुआ कि तौफीक के वास्ते है, ताकि रोज़ा की तौफीक इससे हासिल हो। यानी आपके हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के ज़हन में इस तहरीर के वक्त या इस बयान के वक्त यही माने मौजूद दिखाई देते हैं कि एक इंसान है जो रोज़ा रख सकता है लेकिन वक्ती तौर पर उस ताकत से महरूम है, बस वो लोग फ़िदिया दें और फ़िदिया देकर अल्लाह से मदद मांगें कि ऐ खुदा हमें इसकी ताकत अता फरमा दे। खुदा ताला ही की ज़ात है जो तौफीक अता करती है, और हर शय खुदा ताला ही से तलब करनी चाहिए। खुदा ताला तो क़ादिर मुतलक है, वो अगर चाहे तो एक मदकूक को भी रोज़ा की ताकत अता कर सकता है। तो फ़िदिया से यही मकसूद है कि वो ताकत हासिल हो जाए, और ये खुदा के फ़ज़ल से होता है। बस मेरे नज़दीक खूब है कि इंसान दुआ करे कि इलाही ये तेरा एक मुबारक महीना है और मुबारक महीना है और मैं इससे महरूम रह जाता हूँ, और क्या मालूम कि आइंदा साल ज़िंदा रहूँ या ना, या इन फौतशुदा रोज़ों को अदा कर सकूँ या ना, और उससे तौफीक तलब करे। तो मुझे यकीन है कि ऐसे दिल को खुदा ताला ताकत बख्श देगा। मलफूज़ात दिल चहारम सफ़र 288। दूसरा माना इसका यह है कि वो लोग जिनको उसकी ताकत नहीं है, जो उसकी ताकत नहीं रखते। इस माने में ज़मीर फ़िदिये की तरफ नहीं जाएगी और सिर्फ़ रोज़े की तरफ जाएगी, यानी माने नस्बतन महदूद होंगे, पर उसकी मुराद उससे मुराद ये होगी कि वो लोग जो रोज़ा की ताकत रखते हैं
वो तो बाद में रोज़े रख ही लेंगे। यानी ये तर्जमा इख्तियार करने वालों का रुझान इस तरफ है कि इससे ये माने पैदा हो जाते हैं कि फिदिये की हिकमत ये है कि वो लोग जो रोज़े की ताकत रखते हैं वो तो बाद में रख लेंगे, मगर जिनको ताकत नहीं है वो क्या करेंगे। कुछ तो उनकी उनके दिल की तसल्ली का सामान हो, बस उनको ये फरमाया गया कि तुम फिदिया देकर इस हसरत को किसी हद तक मिटा लो कि हम इस नेकी से महरूम हो गए। मगर जो पहले मानी हैं, जैसा कि मैंने बयान किया, वो ज़्यादा वसी हैं और ये माना भी गलत नहीं है बल्कि दुरुस्त है, एक और खूबसूरत पहलू को हमारे सामने ला खड़ा करता है। बस तौफीक की बात है, यहाँ रोज़े की तौफीक की बात नहीं कर रहा या फिदिये की, इंसानी नेकी की तौफीक की बात कर रहा हूँ। वो लोग जिनकी नेकी की तौफीक वसी हो, वो जिस हद तक किसी माने में नेकी करने की इस्तेआत रखते हैं वो उसमें करते हैं। बस इसी मज़मून को कुरान करीम फिर आगे बयान फरमाता है, फमन ततवा खैरन फहुवा खैरुल लहू। हम तो नेकी की बात कर रहे हैं, जो शौक़ से नेकी करने की ख्वाहिश रखता है और आगे बढ़ता है और नफली तौर पर भी नेकी इख्तियार करता है, फहुवा खैरुल लहू, उसके लिए बेहतर है। बस वो लोग जो ताकत नहीं रखते वो तो देंगे ही, जो ताकत रखते हैं वो भी आयत का ये माना समझते हुए कि हम मुखातब हैं और हमें कहा गया है कि तुम रोज़े की ताकत रखते हो, इसलिए अगरचे तुमने बाद में रोज़े रखने हैं मगर इस वक्ती महरूमी से बचने के लिए खुदा की खातिर गरीबों को खाना खिलाओ ताकि तुम्हारे ये दिल की तमन्ना आइंदा पूरी हो सके। वान तसूमु खैरुल्लकुम इन कुंतुम तालमून, और अगर तुम रोज़े रखो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। इस आयत का यहाँ, इस मज़मून का यहाँ क्या मौका है इसे ज़रूर समझना चाहिए। ये तो आम बात है, जब नेकी की बातें हो रही हैं तो रोज़ा रखना बहरहाल बेहतर है। यहाँ नफ्स के बहाना जुओं की तरफ इशारा मालूम होता है। बीमारी हो, हकीकी हो, यकीनी हो, तो जैसा कि अल्लाह ताला ने रुख्सत अता फरमाई है, तक्वा इसी में है कि खुदा की दी हुई रुख्सत से इंसान फ़ायदा उठाए। लेकिन अगर नफ्स के बहाने सामने आ खड़े होते हैं और इंसान समझता है कि मैं तो बीमार हूँ इसलिए मैं रोज़ा ना ही रखूँ तो बेहतर है, ऐसे लोगों के लिए ये तंबीह है कि देखो रोज़ा रखना बहरहाल बेहतर है, फिदिया दे भी दोगे तो वो बात नहीं बनेगी। तो फिदिये के मुकाबले पर रोज़े का ज़िक्र हो रहा है कि फिदिया देकर तुम ये ना समझना कि तुमने नेकी को पा लिया है, रोज़ा रोज़ा ही है, जो उसके फ़वाद हैं वो फिदिये से हासिल नहीं हो सकेंगे। इसलिए अपने नफ्स पर गौर कर लो, अगर हकीकी और सच्चे बीमार हो तो नेकी इसी में है कि रोज़े ना रखो और सिर्फ फिदिया दो, और अगर नफ्स के बहाने हैं तो फिर कोशिश करके देखो, अगर तुम्हें खुदा तआला तौफीक अता फरमा दे तो रोज़ा रखना बहरहाल बेहतर है। फिर अल्लाह ताला फरमाता है, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरान, रमज़ान का महीना वो महीना है जिसमें क़ुरान उतारा गया। जैसा कि पहले भी बारहा इस मज़मून को समझाया गया है, मुफस्सरीन इस आयत पर जब गौर करते हैं तो उनके सामने ये उलझन होती है कि रमज़ान मुबारक में तो सारा क़ुरान नहीं उतारा गया, फिर ये क्यों फरमाया गया कि वो महीना जिसमें रमज़ान उतारा गया। इसकी तौजीहात मुख्तलिफ पेश की जाती हैं, मसलन ये कि रमज़ान मुबारक में इसका आगाज़ हुआ था और पहली वही जो नाजिल हुई है ग़ारे हिरा में वो रमज़ान ही के किसी दिन में हुई है या किसी रात में, दिन का ही वक्त था, तो इसलिए ये एक ख़्याल है कि चूँकि शुरू उस वक्त हुआ था इसलिए शुरू में उतारने का ज़िक्र है। बाज़ दूसरे मुफस्सरीन ये समझते हैं
कि अगरचे वही मुसलसल सारा साल नाजिल होती रहती थी, मगर रमज़ान में कुरान करीम को दोहराया जाता था। और कोई इंसान तो नहीं आके हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान दोहराता था, जिब्राइल के ज़रिए खुदा ताला की तजल्ली ज़ाहिर होती थी और वो कुरान जो आप पर उतारा जा चुका था उसकी दोहराई करवाता था। कोई तहरीर शक्ल नहीं थी कि इसे सामने रख कर पढ़ कर आप याद कर लें। आजकल के ज़माने में भी जो अच्छा हाफ़िज़ा रखने वाले भी हैं उनको भी बार बार कुरान करीम को के तकरार की ज़रूरत पेश आती है। और अगर ये ना हो मैसर हो और उनको पढ़ना भी ना आता हो तो वो फिर बाद दूसरों से फ़ायदा उठाते हैं, बस अंधे कारी हैं, उनके सामने कोई बचा के बैठ जाता है जिसको पढ़ना आता है या कोई बड़ा वो कुरान करीम की दोहराई करवाते रहते हैं। हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोहराई करने वाला तो जिब्राइल के सवार कोई नहीं था, इसलिए हर रमज़ान मुबारक में जिब्राइल हज़रत अक़दस मोहम्मद रसूलुल्लाह की कुरान करीम की दोहराई करवाते थे। और मुफस्सरीन का ख़्याल है कि इसी तरफ इशारा है, क्योंकि हर दफ़ा कुरान नाज़िल होता था जब वही का फरिश्ता कुरान लेकर उतरता है दोबारा, तो उस वक्त तक जितना कुरान नाजिल हो चुका था उसकी दोहराई की जाती थी, यहाँ तक कि वो पूरा दौर मुकम्मल हुआ। तो ये माने हैं कि ये ऐसा मुबारक महीना है कि इसमें सारा कुरान दोहराया जाता है। आगाज़ भी इस महीने से हुआ और फिर हर महीने वो सारी वही जो हुजूर अकरम मोहम्मद रसूलुल्लाह पर नाजिल हो चुकी थी वो इस महीने मुबारक महीने में दोहराई जाती थी। इसमें और भी फवायद हैं, यही आयत आगे उन फवायद का जिक्र करती है। इस महीने की बरकत एक तो ये है, दूसरे ये कि हुदल लिन्नास है, तमाम बनी नौ इंसान के लिए ये हदायत है, तमाम बनी नौ इंसान के लिए कैसे हदायत हो गया। बात तो मोमिनों से शुरू हुई थी, कहा तो मोमिनों को जा रहा है कि तुम रोज़े रखो, तो रमज़ान का बनी नौ इंसान की हदायत से क्या ताल्लुक है। इस मज़मून को कुरान करीम इन्हीं आयत में पहले बयान फरमा चुका है, कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम। ये रोज़ों का मज़मून पहली दफ़ा बनी नौ इंसान के सामने पेश नहीं किया जा रहा। खुदा ताला का कानून है और हमेशा से चला आया है कि तमाम वो कौमें जिनको आसमानी हदायत अता हुई है उनको रोज़ा रखने का किसी न किसी रंग में हुक्म दिया गया था। और रमज़ान में तमाम बनी नौ इंसान के लिए हदायत है, इससे मुझ पर यह मज़मून खुलता है कि रमज़ान रोज़े का जब भी आगाज़ हुआ था वो रमज़ान ही में हुआ था। और चूंकि बनी नौ इंसान आगाज़ में एक ही थे, जैसा कि हज की आयत में भी लिन्नास का ज़िक्र आया है, यानी बैतुल मक्के का बैतुल्लाह, उसकी बरकतों का ज़िक्र करते हुए हुदल लिन्नास का ज़िक्र ही आता है, तो मालूम होता है कि आगाज़ में चूंकि वही एक काबा था जो तमाम बनी नौ इंसान के लिए था और उस वक्त एक नबी के नीचे सब बनी नौ इंसान मुश्तमे थे, बस इस बात ने दोहराया जाना था उस वक्त जबकि दीन कामिल हो जाता और एक दफ़ा फिर तमाम बिखरे हुए बनी नौ इंसान को एक हाथ पर इकट्ठा करना था, यानी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर, और एक काबे की तरफ मायल करना था जो वही काबा है जिससे खुदा की तौहीद का आगाज़ का बनी नौ इंसान में खुदा की तौहीद की तरफ बनी नौ इंसान को बुलाने का आगाज़ हुआ। तो ये रोज़े वाला मज़मून नज़र आता है कि रमज़ान ही वो महीना है जिसमें सबसे पहले अल्लाह ताला ने बनी नौ इंसान को रोज़े की तालीम दी, और बीच में फिर दुनिया बिखर गई, मुख्तलिफ औक़ात मुकर्रर हो गए, मुख्तलिफ शक्लें ज़ाहिर हुईं, लेकिन चूँकि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर एक दफ़ा फिर बिखरी हुई इंसानियत को मुजतमे करना था और तमाम कौमों को उम्मत वाहिदा बनाना था, तमाम मज़ाहिब को एक झंडे तले जमा करना था, बस रमज़ान ही को चुना गया कि ताकि इसे बनी नौ इंसान की
हदायत के लिए इस्तेमाल किया जाए। इस मज़मून के बाद अल्लाह ताला फरमाता है बय्यिनात मिनल हुदा वल फुरक़ान। बनी नौ इंसान की जो आम हदायत है उसका ताल्लुक तो एक आम मज़मून से है और आगाज़ से भी है, लेकिन क़ुरान में एक और बात भी पैदा हुई है, वो आम हदायत की तकमील करता है। बस रमज़ान में भी एक और बात पैदा हो चुकी है, जिस शान के साथ रमज़ान की इबादत और रमज़ान के हक़ अदा करने की तालीम हज़रत अक़दस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी, इससे पहले कभी कोई ऐसा नबी नहीं आया जिसको ये तालीम दी गई हो। तो अगर सिर्फ बय्यिनात मिनल हुदा ना, अगर हुदा लिन्नासे कहकर बात छोड़ दी जाती तो फिर इस रमज़ान में और गुज़श्ता गुज़रे हुए रमज़ानों में या दूसरे महीनों में जिनमें रोज़े उतरे या रोज़े फ़र्ज़ किए गए कोई ख़ास फ़र्क न रहता, एक जैसी हदायत सब के लिए होती। मगर क़ुरान करीम ये इम्तियाज़ दिखाना चाहता है कि ये रमज़ान और है और वो रमज़ान और थे जो इससे पहले गुजरे हैं। अब वो किताब नाजिल हुई है, वो क़ुरान नाजिल हुआ है बय्यिनात मिनल हुदा, सिर्फ हदायत ही पेश नहीं कर रहा, हदायत में जो सबसे ज़्यादा रोशन निशानात हैं, हदायत की सबसे आला और अरफा शक्लें और सबसे ज़्यादा चमकती हुई सूरतें वो दुनिया के सामने पेश कर रहा है। और ये रमज़ान जो मुसलमानों पर फ़र्ज़ किया जा रहा है, ये हदायत के मज़मून को आगे बढ़ाते हुए उसकी बेहतरीन सूरतों तक पहुँचाता है। वल फुरक़ान, और फिर फुरक़ान अता करता है। फुरक़ान से मुराद है ऐसी रोशन दलील जो फ़र्क करके दिखा दे, जो अपने अंदर खुद तमीज़ करने की ताकत रखती हो, फिर ऐसी दलील जो गालिब आने वाली हो। बस फरमाया कि कुरान करीम की जो तालीम दी जा रही है और कुरान करीम ने जो रमज़ान तुम्हारे सामने रखा है उसके ज़रिए तुम्हें आम हदायत भी मिलेगी जो तमाम बनी नौ इंसान में मुश्तरक है, वो हदायत भी मिलेगी जो उससे ज़्यादा आला दर्जे की हदायत है और जिसे बय्यिनात मिनल हुदा कहा जा सकता है, और फिर तुम्हें फुरक़ान नसीब होगी। और ये सारी बरकतें रमज़ान के एक महीने में इकट्ठी कर दी गई हैं। फिर फरमाता है फमन शहद मिनकुम अश्शहरा फलयसुमह, इससे पहले भी हुक्म दिया जा चुका है कि रोज़े रखे हो, फ़र्ज़ हो चुके हैं। अब इस मज़मून को बयान करने के बाद, खोलने के बाद फिर दावत दी जा रही है, अब तुम समझ गए हो ना कि क्या चीज़ है, तुम पर खूब खोल दिया गया है कि इस महीने की अज़मत क्या है। अब फिर तुम्हें हम बुलाते हैं, जिसको भी ये तौफीक नसीब हो कि वो इस महीने को पाले, फल यसुम हो, तो इस महीने ज़रूर रोज़े रखे। वमन खाना मरीजन व आला सफ़रिन फ़ैदत मिन अय्यामिन उखर, हाँ जो मरीज़ हो, हकीकतन बीमार हो या सफ़र पर हो, तो उनके लिए हुक्म यही है कि वो किसी बात के दूसरे अय्याम में ये रोज़े पूरे करें। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उस्रा, नेकी का फ़लसफ़ा ये नहीं है कि अल्लाह तुम्हें तकलीफ़ में डालता है और उससे खुश होता है। नेकी का मज़मून बहुत वसी है, नेकी के दौरान तकलीफ़ भी आती है लेकिन तकलीफ़ मकसद नहीं हुआ करती। बस हर वो तकलीफ़ जो इंसान अपनी तरफ से नेकी समझ के बर्दाश्त करे, लाजिम नहीं कि नेकी हो। नेकी की तकलीफ़ में एक मकसद दाखिल होता है। हर वो तकलीफ़ जो आला मकसद की राह में आती है वो नेकी है, उसके सिवा कोई तकलीफ़ नेकी नहीं। बस अल्लाह ताला फरमाता है कि ये ना समझना कि रमज़ान में तुम नेक तकलीफ़ें उठाओगे और ख़ुदा को राज़ी कर लोगे। चुनांचे ऐसे लोग जो समझते हैं कि रमज़ान की जो शिद्दत है वही नेकी है, वो बाज़ दफ़ा इतनी सख्ती करते हैं रोज़े के दिनों में कि खुसूसियत से सुबह सरहद में और दीगर पठान इलाकों में तो यहाँ तक तजावुज़ किया जाता है हद से
कि एक आदमी अगर रोज़ा रखकर गर्मियों के दिनों में बेहोश होकर ज़मीन पे जा पड़े तो उसके मुंह में पानी का ख़तरा नहीं डालने देते, जब तक पहले थोड़ी सी मिट्टी या रेत डाल के ना देखें कि मुंह में कोई लुआब का निशान बाकी है कि नहीं। अगर वो मिट्टी सूखी निकला है तो फिर कहते हैं हक है, इसका रोज़ा तोड़वा दो। और अगर कहीं थूक लगा हुआ दिखाई दे दे तो कहें नहीं, अभी नहीं, अभी मरने में कुछ वक्त बाकी है। तो अल्लाह फरमाता है कि तुम्हें किसने बताया है कि हम तुम्हें तकलीफ देकर खुश होते हैं। नेकी का मज़मून बहुत गहरा और बहुत वसी और बहुत आला है। नेकी अगर मकसद हो और क़िबला नेकी हो तो उस राह में जो तकलीफ आए वो खुशी से बर्दाश्त करना उस नेकी को चार चांद लगा देता है, लेकिन वो तकलीफ हरगिज़ मकसूद नहीं होती। बस फरमाया हम तुम्हें मुसीबतों में तो नहीं डालना चाहते, हम देखते हैं कि जो जिसकी जो तौफीक हो उसके मुताबिक उस पर बोझ डालते हैं, अगर तुम पर तौफीक नहीं बाद में रख लेना, और फिर बाद में अपनी मर्ज़ी पर छोड़ दिए जब चाहो रख लो। जिससे साबित होता है कि तकलीफ़ मुराद नहीं थी, वरना रमज़ान के गर्मी के रोज़ों के मुतल्लिक कुरान करीम हुक्म देता कि तुमने गर्मी की शिद्दत में रोज़े नहीं रखे थे, अब दोबारा गर्मी के महीने में इन्हीं दिनों में रखना, या कहीं सर्दी के दिनों में बाज़ इलाकों में सर्दी की दिक्कत होती होगी उनके लिए, बाज़ सर्दी के रोज़े मुश्किल पड़ जाते होंगे, उनकी रातें बहुत लंबी हो जाती हैं और लंबे अरसे तक रातों के इबादत करना शायद बाज़ों के लिए दूभर हो। बहरहाल मुख्तलिफ मौसमों की मुख्तलिफ अपनी बाज़ खसूसियात होती हैं, और बाज़ लोगों को मैंने देखा है गर्मियों में चूँकि दिन यहाँ लंबे हो जाते हैं सर्दी के बावजूद वो कहते हैं हमसे इतनी भूख बर्दाश्त नहीं होती, इससे तो बेहतर था कि हम पाकिस्तान चले जाते। चुनांचे एक हमारे मेहमान आए हुए थे, वो गर्मियों में बैठे पाकिस्तान याद कर रहे थे रोज़ों के दिनों में, कि वहाँ छोटे तो थे ना, कम से कम प्यास तो कोई बात नहीं, मुझसे भूख नहीं बर्दाश्त होती। तो अल्लाह ताला ने इजाज़त दे दी है, जो बर्दाश्त होता है उसके मुताबिक कर लो। अयाम नौखर हैं, बात के कोई अयाम चुन लो, दूसरे हों, हम तुम्हें तकलीफ़ देने की खातिर नेकी नहीं करवा रहा है। रोज़े में बाज़ नेकी की ऐसी बातें मुज़बिर हैं जिन्हें इख्तियार करोगे तो ये नेकी बनेगी, वरना महज भूख से या प्यास की तकलीफ़ से नेकी नहीं पैदा होगी। फिर फरमाता है वले तुकमिलुल इद्दता, बस इतनी बात है कि इद्दत ज़रूर पूरी करना। अगर 30 रोज़े फ़र्ज़ हैं तो 30 ही रखने हैं, जितने छूटे हैं वो ज़रूर करने होंगे, पूरे करने होंगे। वले तुकब्बरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून, और खूब अल्लाह ताला की तकबीर बुलंद करो, उसकी अजमत उसकी बड़ाई के गीत गाओ कि उसने तुम्हें हदायत अता फरमा दी है, ताकि इसके नतीजे में लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्र गुजार बंदे बनो, शुक्र करने वाले बनो। दो बातें, अला मा हदाकुम, एक इस वजह से तकबीरें करो कि उसने तुम्हें हदायत अता फरमाई, और एक इसलिए कि जब तुम तकबीर बुलंद करोगे खुदा की बड़ाई के गीत गाओगे तो फिर तुम्हें शुक्र नसीब होगा, अल्लाह का शुक्र इस तरह किया करते हैं। अब आखिरी बात जो दरअसल रोज़े का क़िबला और काबा है, हर रोज़े की उंगली इस बात की तरफ उठती है, बल्कि हर नेकी हर इबादत की उंगली इसी तरफ उठ रही है। ये वो बयान फरमाई गई है जो इस आयत का मेराज है या इस मज़मून का मेराज है। फरमाता है वाइज़ा सअलक इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबो दावत दाइज़ा दान फल जस्तजीबू ली वलयोमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करके अल्लाह ताला फरमाता है वाइज़ा सअलक इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब, जब भी लोग तुझसे पूछें कि मैं कहाँ हूँ, मेरे मुतल्लिक सवाल करें, फ़ैनी करीब, मैं तो करीब हूँ,
यहां ये नहीं फरमाया कि तू इनसे कह दे कि मैं करीब हूं। एक ऐसे हाजिर नाजिर का कलाम है जो मौजूद है और सुनने वाले से पहले उसको जान लेता है कि सवाल क्या पैदा हुआ है। ये सवाल आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे मुताहर तक पहुँचते पहुँचते, जहाँ बातों का आखिरी इरफान हासिल होता है, कुछ वक्त लेता है। आवाज़ की लहरें भी एक चीज़ को दूसरी जगह तक मुंतकिल करने के लिए एक सौत को कुछ वक्त लेती हैं, मगर अल्लाह तो हर जगह हाजिर नाजिर मौजूद है। वो जब ख्याल दिल में पैदा होता है, सवाल उठ रहा होता है, उस वक्त भी जानता है कि क्या है, तो फौरन जवाब दे देता है, इन्हें करीब, मैं तो करीब हूँ। इससे एक बात तो ये समझनी चाहिए कि यहाँ इस सवाल से आला और अव्वल मफहूम खुदा की तलाश करने वालों का सवाल है। ये मुराद नहीं है कि लोग जो मुझसे मुरादें मांगते हैं उनको कह दो कि मैं गरीब हूँ, ये भी माने हैं लेकिन बाद में आएंगे। अव्वल माना यह है कि तुझसे लोग सवाल करते हैं कि ऐ मोहम्मद तेरा रब है कहाँ, क्या हम भी उस तक पहुँच सकते हैं। तो मैं ये जवाब देता हूँ कि मैं करीब हूँ, लेकिन इस क़ुर्ब को महसूस करने के लिए, जो कल्बी जिस कल्बी रोयत के लिए जिन सलाहियतों की ज़रूरत है, वो सलाहियतें पैदा होनी ज़रूरी हैं। आगे जाकर इस मज़मून पर भी अल्लाह ताला रोशनी डालेगा। तो पहली बात तो ये समझने, इज़ा साला का इबादी अन्नी फ़ैनी करीब, कि खुदा ताला हर वक्त हर तलबगार के करीब मौजूद है। उसे लंबे सफ़र के बाद तलाश करने की ज़रूरत नहीं है, दिल के मामलात हैं। अगर दिल इखलास के साथ ये फैसला कर ले कि मैं अपने रब तक पहुंचना चाहता हूं, तो हर जगह है। उजीब व दावत दाए, इसमें दूसरा मज़मून फिर आ गया कि मैं दावत देने वाले की दावत का जवाब देता हूं। इसमें पहला माना यह है कि करीब तो हूं पर तुम पूछोगे तो मैं जवाब दूंगा ना, तुम्हारे दिल में ख्वाहिश ही कोई नहीं तो मैं यूं ही अपने हुस्न से पर्दे उठाता फिरूं, कोई तलबगार आंख हो तो उसको जलवा दिखाऊं। तो रमज़ान मुबारक अल्लाह ताला के जलवा की खातिर कायम फरमाया गया है, और ये आखिरी नतीजा है रमज़ान का और रमज़ान की नेकियों का। तो फरमाया, तुम पहले अपने दिल में अपने रब को हासिल करने की तलब करो, ये कोई बात नहीं गिर गया तो ठीक, अपने रब को हासिल करने की तलब पैदा करो, ये तलब होगी तो मैं तुम्हारे करीब हूँ और तुम मुझे करीब पाओगे। वह अजीब दावत दाए, और मैं खामोश करीब नहीं हूँ बल्कि तुम्हारी दावत का जवाब भी दूंगा। तुम्हारे पुकार के तुम पुकारोगे तो मैं जवाब में बोलूँगा और तुमसे कलाम करूँगा। फल यौमिनु वल यौमिनु भी लाल्लहुम यरशदून। दो बातें हैं, इजादान फल यस्तजीबुल ही, मगर एक शर्त है कि तुम भी तो मेरी बातें माना करो। अगरचे ये बात सबसे आखिर पर रखी है, लेकिन उजीब व दावत दाए और सवाल के दरमियान में खड़ी है। असल में मुराद ये है कि मैं करीब हूँ, तुम्हारी बात का जवाब देता हूँ और दूंगा। फल यस्तजीबुली, इसका तकाजा यह है कि तुम भी लाजमन मेरी बातों का जवाब दिया करो। ये ना समझ लेना कि जब ज़रूरत तुम्हें पड़े मुझे आवाज़ें दो और मैं हाजिर हो जाऊं। ये तो आका और ग़ुलाम का ताल्लुक बन गया, यानी आवाज़ देने वाला आका हो गया और हाँ जी हाजिर साईं कहने वाला ग़ुलाम बन गया। तो ये इस गलतफहमी में मुबतला ना हो जाना कि मैं जब कहता हूँ कि हाँ मैं हाजिर हूँ और जवाब देता हूँ, तो एक नौकर की तरह नहीं, एक मालिक की तरह हाजिर हूँ, एक महबूब की तरह हाजिर हूँ। तुम में खादिमाना अदाएँ होंगी तो मैं मालिक बनकर तुम पर रोशन होऊंगा, तुम में आशिकाना जज्बे होंगे तो महबूब की तरह मैं तुम पर जलवे तुम पर जाहिर होऊंगा और तुम्हें जलवे दिखाऊंगा। ये मज़मून है फल यस्तजीबुली का।
वो लोग जो खुदा की बातें मानते हैं, खुदा उनकी उसी तरह मानता है जिस तरह वो खादिम जो आका की हर बात पर लब्बैक कहता है, जब उसको ज़रूरत पड़ती है तो कौन आका है जो दिल की वसत रखता हो और फिर उसे इनकार कर दे। बाद बद किरदार तंग दिल लोग ऐसे भी हैं जो सारी उम्र खिदमतें लेते हैं और जब ज़रूरत पड़ती है तो मुंह फेर लेते हैं, और अल्लाह तो उनमें से नहीं। नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। अल्लाह फरमाता है तुम उससे अब्दियत का और अबूदियत का ताल्लुक रखो, मेरे सामने झुको, मेरी बातें माना करो, फिर मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि मैं कभी तुमसे दूर नहीं रहूँगा। जब तुम्हें ज़रूरत पेश आएगी मैं तुम्हारे साथ हूँगा, जब तुम मुझे पुकारोगे मैं तुम्हारी पुकार का जवाब दूंगा। फिर फरमाया वल यो मिनू भी, और मुझ पर ईमान ले आओ। अब ईमान ही से तो बात शुरू हुई थी, या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम। ऐ वो लोगों जो ईमान ले आए हो, तुम पर रोज़े फ़र्ज किए गए हैं जैसे तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज किए गए थे। तो ये सारी बात ख़त्म करके फिर ईमान कहाँ से लाना है? यहाँ ईमान के मेराज की बात हो रही है। जैसे रोज़ा इबादत के मेराज पर खुदा को दिखाता है, अब ये मज़मून बयान हुआ है कि ईमान तो ये होगा जब खुदा तुमसे बोलेगा, जब तुम उसके कामिल बंदे बन चुके होगे, जब उसे अपने करीब देखा करोगे, जब वो तुम्हारी बातों का जवाब देगा। हकीकी ईमान तो वो है, वरना तुम्हें क्या पता कि तुम ईमान लाए भी हो कि नहीं। दूर से देख रहे हो एक बात, तुम्हें ख्याल है कि तुम ईमान लाते हो, मगर जब मुश्किलात के वक्त आते हैं, जब मसाइब के जलजले आते हैं, तो तुम्हारी ईमान की बुनियादों पर जलजला तारी हो जाता है। वो बसा अवकात तुम्हारे ईमान बुनियादों से उखेड़े जाते हैं। ईमान तो वो है जो हर किस्म के मसाइब के इब्तला में पड़ने के बाद फिर भी साबित कदम रहे, और उसी तरह वो आसमान से बातें कर रहा हो जैसे एक मजबूत तनावर दरख्त जिसकी जड़ें ज़मीन में कायम हों, वो इब्तलाओं और जलाजिल के वक्त भी उसी तरह साबित कदम रहता है और उसकी शाखें आसमान से बातें करती रहती हैं। तो फरमाया फल योमिनू भी, अब हम तुम्हें समझा रहे हैं, ईमान इसको कहते हैं। इबादत के हक़ अदा करो, खुदा के हजूर झुको, उसकी हर बात पर लबैक कहो, और उसके नतीजे में फिर किसी दूर की जन्नत का इंतज़ार ना करो, बल्कि वो खुदा की जन्नत अपनी रज़ा लेकर तुम्हारे पास खड़ी होगी, तुम्हारी हर तमन्ना को देखेगी और हर ख्वाहिश का जवाब देगी। बस ये वो मज़मून है जो रमज़ान मुबारक से ताल्लुक़ रखता है। लअल्लहुम यरशुदून, इसके बाद फरमाया मेरे पास मुझ पर वो ईमान ले आएँ, लअल्लहुम यरशुदून, ताकि वो अक्ल कामिल हासिल कर सकें। रुश्त हदायत को भी कहते हैं और अक्ल को भी कहते हैं, और हकीकत में एक ही चीज़ के दो नाम हैं। तो अमर वाक़िया ये है कि अहलुल्लाह ही हैं जिनको अक्ल कामिल नसीब होती है। उसके बग़ैर यूँ ही दुनिया के ढकोसले हैं, वो समझते हैं कि हम अहले अकल हैं, लेकिन जिनके फ़ैसले खुदा के हवाले से ना हों, उनके फ़ैसले कभी दुरुस्त नहीं हो सकते। सिर्फ उसी वक्त दुरुस्त होंगे जब खुदा का हवाला उस तरफ खड़ा हो जिस तरफ उनका अपना मफाद खड़ा है। जब दोनों की सिमत एक हो जाएगी तो वो ज़रूर दुरुस्त फ़ैसले करेंगे, लेकिन जहाँ ये सिमत बदलेगी, खुदा का एक तरफ होगा और उनका मफाद दूसरी तरफ, वहाँ वो बेवकूफ़ लोग हमेशा अपने मफाद के हक़ में फ़ैसले करेंगे और खुदा के हक़ में नहीं करेंगे। तो उनकी अक़ल आर्जी है और वक्ती हालात से ताल्लुक़ रखती है। जब वो हालात बदलते हैं तो अक़ल मारी जाती है। बस आज दुनिया की बड़ी बड़ी कौम हैं जो अपने सियासी या दीगर मुल्की फैसलाजात में गलतियाँ करती हैं, उसकी बुनियादी वजह यही देखेंगे आप कि वो खुदा से आरी फैसले करते हैं। अगर इत्तेफाकन वो बात हदायत की हो जाए तो हो जाएगी, वरना जब भी उनका मफाद अक़ले कुल के मफाद से टकराएगा वो अपने मफाद में फ़ैसले करेंगे और अक़ले कुल को तरक कर देंगे।
रमज़ान मुबारक में हमने ये सब कुछ हासिल करना है। एक महीने का सफ़र है अय्याम मौजूदात, जहाँ इसमें इस तरफ इशारा है कि इतना बड़ी मुसीबत नहीं है कि तुम कहोगे ओहो बड़ी मुश्किल में पड़ गए। एक साल का 12वां हिस्सा ही है ना, वक्त गुजार लो। वहाँ दूसरी तरफ एक और पैगाम भी है कि ये दिन बार बार साल में नहीं आएंगे, एक साल में ये चंद दिन हैं, आएंगे और गुजर जाएंगे। ये बहार के अय्याम हैं, इनसे फ़ायदा उठा लो। अगर ना उठा सके तो फिर साल भर हसरत रहेगी और तुम हसरत से देखोगे काश ये चंद दिन हम नेकियां करके खुदा को राज़ी कर लेते और इस महीने के ये तमाम बरकात से मुस्तफ़ीद हो सकते। बस अय्याम मादूदात हैं, जो तकलीफ़ महसूस करते हैं उनको ये सोचना चाहिए कि चंद दिन ही तो हैं, गुजर जाएंगे इंशाल्लाह। अल्लाह ताला सहारा देगा और तौफीक बख्शेगा तो जिसको तुम मुश्किल समझ रहे हो वो आसान दिखाई देने लगेगी। और वो लोग जो हकीकत में नेकी का इरफान रखते हैं और अपनी कमज़ोरियों पर निगाह है, उनको इल्म है कि बख्शने वाली बख्शिश तलब करने वाली बहुत बातें पड़ी हैं। इतने गुनाह कर चुका है इंसान, इतना अपने आप को दागदार कर चुका है कि एक रमज़ान की बात नहीं, बीसियों रमज़ान आएँ और उसे धोते जाएँ और पत्थरों पर पटकते जाएँ, तब भी बाद ऐसे दाग हैं जो शायद मिटने में ना आए। और ये रमज़ान तो फिर चंद दिन में गुजर जाएगा, इसलिए कमरे हिम्मत कसो और पूरे इरादे के साथ और क़ुव्वत के साथ और अज़्म समीम के साथ इस बात पर मुस्तैद हो जाओ कि इस महीने में हमने जितनी नेकियां कमानी हैं, जितनी नेकियां हम कमा सकते हैं वो ज़रूर कमाएंगे और अल्लाह ताला की रज़ा को जहाँ तक बंदे की तौफीक है उसे खुश करके हासिल करने की कोशिश करेंगे। हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये नसई किताबु सौम से हदीस ली गई है, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ बयान करते हैं, अन अब्दुर्रहमान बिन औफ अन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नहु ज़कर रमज़ान फ़ज़लहु अला शुहूर व क़ाल मन क़ाम रमज़ान ईमानन व इहतिसाबन खरज मिन ज़ुनूबिही कयौम वलदतुहु उम्मुहु। अब्दुर्रहमान बिन औफ बयान करते हैं कि हज़रत अक़दस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत है कि आपने फरमाया, रमज़ान का ज़िक्र फरमाया और उसे दूसरे तमाम महीनों पर फजीलत दी और फरमाया, जिसने रमज़ान को क़ायम किया ईमानम व एहतिसाबन पूरे ईमान के साथ और मुहासबा करते हुए, वक़ाल मन खामा रमज़ाना ईमानम व एहतिसाबन खरज मिन ज़ुनूबिही कयौम वलदतुहु उम्मुहु, उसके गुनाह उससे इस तरह ज़ाहिर हो जाएंगे जैसे उस दिन गुनाह उसके साथ नहीं थे जब उसकी माँ ने उसे पैदा किया था। अब ये बहुत ही अजीम खुशखबरी है, इसका भी अय्याम मादूदात से ताल्लुक़ है। अय्याम मादूदात से एक, जैसा कि मैंने बयान किया था, एक आरिफ को ये खौफ भी तो होता है कि चंद दिन गुजर जाएंगे, मैं पता नहीं उससे फ़ायदा उठा सकता हूँ कि नहीं। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुर सिखा दिया है कि इस तरह इस रमज़ान से पेश आओ तो तुम इसकी बरकतों से पूरा फ़ायदा उठा सकोगे। वो ये है कि रमज़ान को ईमान के साथ कायम करो और एहतसाब के साथ कायम करो। ईमान का ताल्लुक ये है कि ईमान के जितने तकाज़े हैं वो इस रमज़ान में तुम्हें दिखाई देंगे और ईमान के सारे तकाज़े पूरे करो। ईमान का एक तकाज़ा ये है कि दुनिया से बेपरवाह, दुनिया की नज़र से गाफिल इंसान महज रज़ा की, अल्लाह की रज़ा की खातिर कोई काम करता है और उसकी खातिर कोई अमाल इख्तियार करता है। बस आधी रात को उठना जबकि किसी को ख़बर ना हो कि क्या हो रहा है, उस वक्त महज अल्लाह की याद की खातिर उठना, इसका गहरा ईमान से ताल्लुक़ है। बस मुराद है रातों को भी अपनी जगाओ, फिर खुदा के नाम पर बार बार इस महीने में नेकी करना
और दीन के तमाम फराइज को पूरा करना, ईमान के की तफासील में तमाम इबादात दाखिल हैं। ईमान बिल्लाह का मतलब सिर्फ ये नहीं कि अल्लाह को कह दिया कि अल्लाह एक है या अल्लाह मौजूद है। ईमान बिल्लाह के अंदर तमाम अहले इरफान अहले इल्म जानते हैं कि तमाम नेकी के मजामीन जो ईमान लाने के बाद इंसान के सामने पेश किए जाते हैं उन सब को कबूल करना और उन पर अमल करना है। तो ईमानन कहकर एक बहुत वसी मजमून को एक लफ्ज़ में बयान फरमा दिया। इसके बाद किसी और लफ्ज़ की बज़ाहिर ज़रूरत नहीं रहती, मगर आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया है और वह है इहतसाबन, कि हर लम्हा अपना हिसाब करते रहना। ये ना समझना कि तुम नेकियां कर रहे हो, अगर तुमने नेकी पर नज़र ना रखी, अपनी नीयतों को टटोलते ना रहे, तो जिनको तुम ईमान के मुताबिक रमज़ान कायम करना कहते हो, बसा औक़ात वो ईमान के मुताबिक नहीं होगा बल्कि एक बाज़ और तकाज़ों के नतीजे में होगा। रमज़ान के महीने में कई किस्म के रिवाज चलते हैं और इंसान बज़ाहिर ये सोचते हुए कि चीज़ें मना तो नहीं जायज़ हैं उनमें शिद्दत करता इख्तियार करता है, लेकिन एहतसाब के ख़िलाफ़ है। मसलन अफ्तारियाँ ही चलती रहती हैं, लंबी लंबी अमीरों के साथ मजालिस, बाज़ अरब मुल्कों में बल्कि शायद अक्सर अरब मुल्कों में तो ये रिवाज है कि सारी सारी रात खाते पीते और बाज़ इलाक़ों में तो नाश्ते गाते भी हैं और सारी रात मजलिसें लगाते हैं, अपने घरों से कुछ खाना इकट्ठा करके ले आते हैं और वो कुलू जमिया होता है, इस तरह वो सुबह का इंतज़ार करते हैं और फिर जब रोज़े का वक्त आए तो शायद उनको सहरी खाने का तो और वक्त ही नहीं या तौफीक ही नहीं मिलती होगी, वो उस वक्त खाना पीना बंद किया और रोज़ा शुरू हो गया। तो ईमान का तकाजा ये तो नहीं है, ईमान का तकाजा तो वो है जो हज़रत अक़दस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा फरमाया करते थे। रवायात में आता है कि आम दिनों में भी आप अपनी रातों को जगाते थे, मगर रमज़ान में जिस शिद्दत से जगाते थे उसकी कोई मिसाल दिखाई नहीं देती। आम दिनों में भी आप दिन को नेकी किया करते थे, आम दिनों में भी आप गरीब परवरी फरमाते थे, मगर रमज़ान के महीने में तो इसकी शक्ल ऐसी हो जाती थी जैसे आम बारिश मूसलाधार बारिश में तब्दील हो जाए। इस तरह नेकी हर तरफ से बरसने लगती थी। बस इसको कहते हैं ईमान का हक अदा करना, और इस सिलसिले में एहतसाब लाजिम है। इंसान बज़ाहिर समझता है कि रात को मजलिस लगाने में क्या हर्ज है, कब मना है, रोज़े का वक्त शुरू होगा तो पाबंदी शुरू होगी, मगर उस मिजाज से मुख्तलिफ बात है। रोज़े के मिजाज के ख़िलाफ़ है कि रातों को लगव मशागिल में सर्फ किया जाए। बाज़ लोग तो इस हद तक इस मामले में बेचारे लाइल्म और जाहिल होते हैं कि एक दफ़ा मुझे बेल्जियम के मुबल्लिग साहब का फ़ोन आया कि मैं तो बड़ी मुश्किल में पड़ गया हूँ, क्या जवाब दूँ। हंस रहे थे, मुराद ये थी कि आप भी सुन लें क्या किस्सा हुआ है। कहते हैं चार पाकिस्तानी लड़के जो बेल्जियम में रहते हैं उन्होंने मुझे तहज्जुद के वक्त फ़ोन किया और कहा कि एक हमारा आपस में इख्तलाफ हो गया है, आप बताइए कि हकीकी मसला क्या है। तो उन्होंने कहा फरमाइए क्या बात है। उन्होंने कहा हम शराब के आदी हैं, तो चूंकि सारा दिन शराब नहीं पीनी होती हमने फैसला किया सारी रात शराब पियेंगे। वो तो खैर ठीक हुआ, उसमें तो कोई इख्तलाफ नहीं हमारे दरमियान। मसला ये है कि मैं ये समझता हूँ कि रोज़े से थोड़ा सा पहले शराब छोड़ देनी चाहिए क्योंकि शराब से रोज़ा नहीं हो सकता। और मेरे साथी बाज़ कहते हैं कि नहीं, अगर हमने शराब छोड़ दी तो अठपैरा रोज़ा बन जाएगा और अठपैरा रोज़ा हराम है, वो नहीं हो सकता। अब देखें जहालत इंसान को कहाँ से कहाँ ले जाती है। रोज़े का एक मिजाज है, इसका मकसद खुदा को पाना है, इसका मकसद हर नेकी को अपने उरूज तक पहुँचाना है। बस हर वो बात जो इस शान के ख़िलाफ़ हो वो इंसान को नेकी से परे फेंक देगी।
तकवा इख्तियार करो, क्योंकि अल्लाह ताला ने रोज़े का मकसद तकवा बताया है कि ताकि तुम लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम तकवा इख्तियार करो। लअल्लकुम तत्तकून है शायद। दूसरी रवायत है अन अबी हुरैरा था, हज़रत अबू हुरैरा से बुखारी किताबुल ईमान से ली गई है। इसमें अबू हुरैरा फरमाते हैं, अर्ज़ करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन साम रमदान ईमान व एहतसाबन गुफिरा लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बे, जिसने भी रमज़ान को ईमान के साथ और एहतसाब के साथ यानी अपने नफ्स का मुसलसल जायज़ा लेते हुए गुजारा और उसका हक़ अदा किया, तो उसका फल ये मिलेगा कि उसके तमाम गुज़श्ता गुनाह बख्शे जाएंगे। हज़रत वसीम अलैहिस्सलाम इस बारे में फरमाते हैं, आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान शरीफ में बहुत इबादत करते थे, उन अय्याम में खाने पीने के ख्यालात से फारिग होकर और उन ज़रूरतों से इनक़िता करके तबत्तुल इलल्लाह हासिल करना चाहिए। ये एक ऐसा मज़मून है जिसे अमूमन भुला दिया जाता है। अक्सर जो बेचारे नेकी के आगाज़ में बाद नेकियाँ अख्तियार करते हैं, वो पुरानी बातों के कुछ सहारे साथ लेकर चलते हैं। मसलन एक शख्स को खुदा की खातिर भूखा रहने की आदत नहीं है या उस पर दूभर है, तो वो दिन भर तो अफ्तारी की तैयारी करता है और रात भर सहरी की तैयारी करता है, और इन्हीं ख्यालात में उसके दिन और रात गुजरते हैं। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने देखें कैसे मर्ज़ को पहचाना है और कैसा उम्दा इलाज तजवीज़ फरमाया है। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान शरीफ में बहुत इबादत करते थे, उन अय्याम में खाने पीने के ख्यालात से फारिग होकर। बाकी 11 महीने बेशक ख्यालात रख लेना, मगर इन अय्याम में उन ख्यालात से फारिग हो जाया करो और उन ज़रूरतों से इनक़िता करके तबत्तुल इलल्लाह हासिल करना चाहिए, ताकि तुम्हारी तमाम तर तवज्जो अल्लाह ही की तरफ हो। और इसमें रोज़े की ये हिकमत भी बड़े प्यारे अंदाज में बयान फरमा दी कि तबत्तुल के लिए है रोज़ा और तकलीफ़ की खातिर भूख और प्यास नहीं है, जैसा कि अल्लाह ताला फरमाता है, बल्कि तबत्तुल के ज़रिए ये लाजिम है कि अल्लाह की तरफ तवज्जो फेरनी है और तबत्तुल के बगैर गुजारा नहीं है। तुम्हें सबक देना है कि किस तरह दुनिया से तवज्जो काट कर खुदा की तरफ माइल की जाती है। फिर हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हदीस शरीफ में आया है कि दो आदमी बड़े बदकिस्मत हैं, एक वो जिसने रमज़ान पाया फिर रमज़ान गुजर गया और उसके गुनाह बख्शे न गए, यानी उसने रमज़ान को ईमानन और एहतसाबन नहीं गुजारा। अब ये जो बहस है कि गुनाह बख्शे गए थे कि नहीं गए थे, ये बज़ाहिर बड़ी मुश्किल बहस दिखाई देती है। कोई समझता होगा बख्शे गए, कोई समझता होगा नहीं बख्शे गए। बाद लोग बाद में बेचारे रोते हैं, दुआएं करते हैं, ओहो रमज़ान गुजर गया और फिर भी हम कुछ ना कर सके, और दिन बहार के यूँ ही अब के भी दिन बहार के यूँ ही गुजर गए। इस मज़मून पर शुरा ने भी अपनी हसरतों का बयान किया है, और बाद लोग कहते हैं ना खुदा ही मिला, ना विसाल सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे। हज़रत मीर मोहम्मद इस्माइल साहब ने रमज़ान ही के ताल्लुक में गालबन एक नज़म इस रंग में फरमाई कही थी कि वक्त आया, नेकियों का समा आया, बहार आई और गुज़र गई, हमने कुछ चीज़ें छोड़ी कुछ ना छोड़ी, लेकिन माँ असल ये है ना इधर के रहे ना उधर के रहे, ना खुदा ही मिला ना विसाल सनम। तो ये वो बुज़ुर्ग जो एहतसाब करते हैं, ये उनका तसव्वुर है कि आया हमने ईमान के साथ रमज़ान गुजारा है कि नहीं। इस तसव्वुर में यानी इस एहतसाब में ज़्यादा आजजी इख्तियार कर जाते हैं, बस जो कमी रह भी जाती होगी अल्लाह इस आजजी की खातिर उसे दूर फरमा देता होगा। लेकिन कुछ लोग हैं जिनको पता ही नहीं कि हमने कुछ हासिल भी किया कि नहीं, क्योंकि रमज़ान गुज़रते ही इस तेज़ी से वो वापस दौड़ते हैं उन सब बातों की तरफ जो पहले किया करते थे, कि जैसे कोई लंबा गोता मार कर दूसरी तरफ सिर निकालता है घबरा कर
सिर झाड़ता है और सांस लेने की करता है, तो ये सांस बंद करके रमजान में जाते हैं और इतनी तकलीफ होती है परले किनारे तक पहुँचते पहुँचते कि बड़ी तेज़ी से फिर लंबे लंबे सांस लेते हैं। जो चीज़ें छोड़ी हुई थी, जो बदियां तरक कर बैठे थे, उनको पूरे ज़ोर और शिद्दत के साथ दोबारा शुरू करते हैं कि चलो शोर थोड़ा सा तो सुकून मिले, गुजर गया जो महीना गुजरना था। अब उनका बख्शिश से क्या ताल्लुक़ हुआ, क्योंकि गुनाहों की बख्शिश का मतलब यह है कि गुनाहों की तरफ से तवज्जो में फेर दी जाती है, गुनाहों की ख्वाहिश मिटा दी जाती है, और अगर दायमन नहीं तो कुछ अरसे तक तो इसके निशान मिले। दुनिया फिर इंसान को खींचती है, और ये मज़मून भी हमें अहादीस में मिलता है, कुरान में मिलता है। बाज़ लोग बार बार इस्तग़फ़ार करते हैं और अल्लाह बख्श भी देता है, फिर लौटते हैं पुरानी आदतों की तरफ, लेकिन फिर खुदा ताला की तरफ तवज्जो करते हैं, और इसी हालत में इंसान ज़िंदगी गुजार देता है। फिर अल्लाह की मर्ज़ी है उन्हें किस हालत में वफात दे, अगर वो खुदा से दूरी की हालत में मर जाएं तो नामुराद रहे, अगर उस हालत में खुदा ताला उनकी जान ले जबकि उसकी बख्शिश के नतीजे में वक्ती तौर पर गुनाह का मैल दिल से धुल चुका था, गुनाह की तरह मैलान मिट चुका था, ऐसी सूरत में अल्लाह ताला बंदा ये समझ सकता है कि हमने कामयाब हो गया। मगर ये तजारब भी बार बार होने वाले तजारब हैं, इनके बगैर इंसान ये तसव्वुर नहीं कर सकता। बस दो ही सूरतें हैं बख्शिश के यकीन की, एक ये कि रमज़ान आए और गुनाहों के सारे ख्यालात को धोकर इस तरह पर फेंक दे जैसे हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक नौजायदा बच्चा है, नौजायदा बच्चा पाक आता है लेकिन बद भी हो जाता है, उसका बाद में बद होना ये तो साबित नहीं करता कि वो नौजायदा था ही नहीं, मगर बद होने में वक्त लगता है, कितनी देर उसको बुलूगत का इंतज़ार करना पड़ता है, कितनी देर इब्तलाओं और इम्तिहानों में पढ़ने का इंतज़ार करना पड़ता है। अचानक तो नौजायदा बच्चा बद नहीं हुआ करता, एक लंबे अरसे तक बदी की ख्वाहिश ही नहीं होती, और अक्सर बदियों से इस तरह इसलिए महरूम होता है कि उनका तसव्वुर भी कोई नहीं रहता। बस अगर रमज़ान बदियों को इस तरह मिटा कर जाता है कि उसकी तमन्नाएँ मध्यम पड़ जाती हैं या मिट जाती हैं, वो ख्वाहिशें मरने लगती हैं, और फिर बाद में उनको दोबारा इरादतन ज़िंदा करने की कोशिश नहीं करता, तो बाद में मुमकिन है ऐसा शख्स भी धोखा खा जाए और गिर जाए, लेकिन अमूमन हम कह सकते हैं कि रमज़ान कुछ बख्शिश के समान उसके लिए पीछे छोड़ गया। बस अपने लिए दुआएं करें और ये दुआएं करते हुए रमज़ान में दाखिल हों कि जो रमज़ान के आला मकासद हैं हम उनको हासिल करने वाले हों, हमारी बदियाँ झड़ जाएँ, हमारा एहतसाब कामिल हो और हमारा ईमान ज़िंदा हो जाए, और उसके तमाम तर तकाज़े पूरे करते हुए हम उस खुदा को पा लें जिसकी तरफ रमज़ान हमें उंगली पकड़ कर ले जा रहा है। अल्लाह हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله। आज नमाज जुमा के बाद, क्योंकि अभी भी वक्त असर का वक्त शुरू हो चुका होता है, जुमा के इख्तिताम तक नमाज असर होगी और उसके मान बाद तीन जनाजे होंगे, यानी जनाजा गायब। एक हज़रत शेख मसूद रहमान साहब सहाबी, जिनके विसाल जर्मनी में हुआ है और अब गालिबन रब्बा में जाकर उनको वहाँ उनकी तदफीन बिश्ती मकबरे में कर दी गई है। हज़रत मुंशी हबीबुर रहमान साहब के बेटे थे, 99 साल 2 माह की उम्र पाई।
पहले नाम मसूद अहमद था, हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने ख़ानदान के बाकी नामों की मुनासबत से आपका नाम मसूद रहमान रख दिया था। दूसरे हमारे शहीद मुकर्रम राना अहमद रियाज अहमद ख़ान साहब इब्न राना अब्दुस्सत्तार साहब टाउनशिप, इनके वालिद साहब भी शदीद मजरूब हैं, बहुत ज़ालिमाना तौर पर आपको ज़ख्मी किया गया है, उनके लिए भी दुआ करें। अल्लाह ताला उनको शहादत की सआदत का इरफान नसीब फरमाए और इसके गम पर उस सआदत की खुशी भारी हो जाए। इसी तरह हमारे अजीज़म अहमद बिन इब्न डॉक्टर एजाज़ुल हक़ साहब और अजीज़ अहमतुल हई चौधरी हमीदुल्लाह साहब, इन दोनों के डॉक्टर एजाज़ अहमद साहब के बेटे थे अजीज़ अहमतुल हई के बदन से, बाद में अजीज़ अहमतुल हई की शादी चौधरी हमीदुल्लाह साहब के साथ हुई, इसलिए उनके साथ भी एक बेटों वाला रिश्ता ही रहा बचपन से। इनको भी 6 जनवरी को लाहौर में शहीद कर किया जा चुका है, इसकी तफासील जब हासिल होंगी तो इंशाल्लाह बाद में बयान कर दी जाएंगे। इनकी नमाज जनाजा गायब नमाज असर के मान बाद होगी। इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल वल एहसान वईता दिल कुर्बा وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.